चलो भाई बोल कर आओ। 1 मिनट रुक जाओ, 1 मिनट। बस साले वहां क्या कर रहा है, विकेट यहाँ है, वहां क्या करना, पहुंच जा तू। कल तुमने देखा, कल क्या है, तितली बना फिर था ये। कल भी तो दवाई न ली इसने। दवाई ले जाके। चलो अब रेडी हूँ मैं, बोल कर आओ। अबे दवाई ले ले इसकी। साले अगर तुम मुझे कहीं खांस दवा दी गया ना दोबारा तो तुझे जान से मार दूंगा। आंखों में खटक रहा तू मेरी। चूत।